एक कैंप में सैकड़ों बच्चे थे और अचानक गोलियां चलने लगी। एक लड़की दीक्षा जंगल में थी, लेकिन जैसे ही वह वापस आई पूरा कैंप भाग रहा था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा, फिर भी वह बाकी बच्चों के साथ एक कमरे में छिप जाती है। कमरे में बच्चे बढ़ते जाते हैं और डर भी। तभी एक गोली की आवाज, सबको समझ आ जाता है बाहर शूटिंग हो रही है। ये कोई साधारण जगह नहीं, यह बच्चों का कैंप है। और सबसे बड़ी बात, दीक्षा की छोटी बहन अभी भी बाहर है। वह हर किसी से पूछती है पीले स्वेटर वाली लड़की दिखी क्या, लेकिन सैकड़ों बच्चों में किसी को कुछ नहीं पता। बाहर गोलियां और तेज हो जाती हैं। अंदर सब एक दूसरे से चिपक कर बैठे हैं। तभी कोई चिल्लाता है कोई आ गया और सभी बच्चे दरवाजे की ओर भागे हैं। दीक्षा भी बाहर निकलती है और सामने का मंजर देखकर जम जाती है। जमीन पर खून और कुछ बच्चों की लाशें। लेकिन तभी उसकी नजर पड़ती है एक लड़की घायल पड़ी है। वह उसे उठाती है और दोनों जंगल की तरफ भागे हैं। कुछ दूर जाकर उन्हें